الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وآله الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الحانة إلى يوم الدين أما بعد فقد روي عن الصادقين عليهم السلام في رواية الألفاظ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أحيني حياة محمد وذريته وأمتني مماتهم وتوفني على ملتهم واحشرني في زمرتهم ولا تفرق بيني وبينهم طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة صلاة الله عليه وسلم اللهم صل على محمد. सबसे पहले रोजाना की मालिक दुआए कुमार के दो फकरे जो हमारे पांचवें और छठे इमाम से मासूम है और मंसूर है उनको पेश करने का शरफ हासिल किया जाता है और उसके बाद उसका तर्जुमा ज़ाहिर हुसैन मालिक से दुआ करता है परवरदिगारा मुझे पैगंबर खुदा हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु और उनकी ज़ुर्रियत को आल और अहले बैत की जैसी ज़िंदगी नायक फरमा और मौत भी उनकी जैसी हमें अता कर. मालिक जब इस दुनिया से उठा तो उनकी मिल्लत पर उनकी राह पर उनके बताए हुए सलीके हयात पर उनके बताए हुए तरीके ज़िंदगी पर उनके दीन और मज़हब पर और जब आखिरत में मशहूर कर तो उनके घरों में उनके साथियों में उनके साथ उठने वालों में शामिल करना. और आए परवरदिगार दुनिया और आखिरत में किसी जगह भी पलक झपकने में जितना वक्त लगता है उतनी देर के लिए भी हमारे और उनके दरमियान फासला ना हो. अल्लाह ने मोहतरम जिंदगी तालीमात और हिदायात दे मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की रोशनी में सम्मान से जो गुफ्तगू आपकी खिदमत में जारी है उसमें हत्तल इम्कान ऐसे मौजूदात को पेश करने की कोशिश की जाती रही है कि जो हमारी जिंदगी की राह तय करने में बुनियादी हैसियत रखती है और जिस सिलसिले में मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हमें अपनी सीरत के जरिए और अपने इरशादात के जरिए बार बार मुतवज्जे किया और इन मसाइल को कुरान मजीद ने मोमिन की जिंदगी में बहुत अहमियत दी है. उन्हीं मसाइल में से उन्हीं मौजूदात में से जो हमारी जिंदगी के अहम तरीन मसाइल में है और उनकी तरफ हमारी तवज्जो हमेशा रहना चाहिए. आज भी एक मौजू से मुताल्लिक कुछ गुजारिश रखना चाहता हूँ. कुरान मजीद में बनी इसराइल की सरकशियों के तस्करे के बाद एक ऐलान आया है जिसमें परवरदिगार आलम ने एक आम कानून का ऐलान किया है, आम फैसला सुनाया है.
قرآن مجید کی آیت یہ ہے من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا ومن احیاها فکأنما احیا الناس جميعا. اعلان الہی ہے, ایک عام قانون کا اعلان وہ کر رہا ہے کہ جو شخص بھی کسی دوسرے انسان کو بغیر اس کے کہ اس دوسرے انسان نے کسی کو قتل کیا ہو, کسی کی جان لی ہو, یا بغیر اس کے کہ اس دوسرے انسان نے زمین پر کوئی فساد پھیلایا ہو, کوئی فتنہ کھڑا کیا ہوا ہو جس میں بہت سے لوگوں کی زندگیاں برباد ہوئی ہوں اور تباہی کی طرف گئی ہوں, بغیر اس کے کہ کوئی انسان کسی کا قتل کر کے ہمدار ہو جائے یا اسے عدالت موت کی سزا دے, یا بغیر اس کے کہ کوئی انسان ایسا زمین پر فتنہ کرے, ایسا فساد کرے, ایسا ہنگامہ کرے جس کا نقصان عالم انسانیت کو پہنچے اور تباہی آئے, اس کے بغیر اگر کوئی آدمی کسی آدمی کو قتل کر دیتا ہے تو چاہے ظاہری طور پر کوئی کسی ایک انسان کی جان لے, لیکن اس نے ایک انسان کی جان نہیں لی ہے بلکہ اس نے گویا زمین پر خلقت آدم سے قیامت تک جتنے انسان پیدا ہوں گے ان سب کو قتل کیا ہے. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ بلا سبب, بے وجہ, اور وجہ بھی صرف یہ کہ کوئی کسی کو قتل کرے تو نظام الہی, دین الہی یہ ہے کہ یہ زندگی میں جو رب نہ بڑھے کہ کوئی کسی کی جان لے لے, اس لیے قاتل کو بھی موت کی سزا دی جائے گی, اس کا اپنا نظام ہے, قانون ہے, ہر ایک کو اس کا اختیار بھی حاصل نہیں ہے, یا کوئی فتنہ پیدا کرے زمین پر جس سے تباہیاں پھیلے تو اس کو موت کی سزا ملے گی, لیکن اس کے بغیر اگر کوئی کسی ایک کی جان لے لیتا ہے تو قرآن کہتا ہے دیکھنے میں یہ ایک کی جان لی ہے لیکن حقیقت میں یہ ایک کی جان نہیں لی, فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا, اس نے گویا سارے انسانوں کو قتل کر دیا. اس کے بعد قرآن مجید دوسرے لفظ کو بیان کرتا ہے, وَمَنْ أَحْيَا, جو کسی ایک انسان کو زندہ کر دے, جو کسی ایک انسان کو زندگی دے دے, فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا, تو اللہ اعلان کرتا ہے کہ یہ ایک انسان کو کسی نے زندہ نہیں کیا, ایک انسان کو کسی نے زندگی نہیں دی, بلکہ اس نے ایک انسان کو زندہ کر کے گویا سارے انسانوں کو زندہ کیا ہے اور سارے انسانوں کو زندگی دی. یہ ہوئے قرآن مجید کے الفاظ کے وہ معنی جو تلاوت قرآن کے بعد انسانی ذہن میں آتے ہیں, مگر اگر توجہ دی ہو آپ نے جو عربی نا حضرات تصویر ہمہ ہے جو آیات قرآنی کو براہ راست سمجھتے ہیں, انہوں نے اور ترجمہ ابھی میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, تو اس آیت میں ایک لفظ ایسا ہے جس سے ذہن میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے. ایک طرف قرآن کہتا ہے جو کسی کو قتل کر دے تو یہ تو ہم انسانوں کے ہاتھ میں ہے, کسی کی جان لے لینا, زہر کھلا کے مار ڈالا, تلوار سے گلا کاٹ کے مار ڈالا, گولی مار کے مار دیا, بم پھینک کے مار دیا, ہزاروں راستے ہیں جس پہ دنیا آج لاکھوں انسانوں کی جان لے رہی ہے, تو کوئی کسی کو قتل کر کے اس کی جان لے لے یہ تو ممکن ہے, لیکن کوئی کسی کو زندہ کر دے, مردے کو زندہ کر دے, کسی ایک خاص قسم کے انسان کا تذکرہ نہیں ہے, کوئی بھی, قرآن عام اعلان کر رہا کہ جو کوئی کسی کو زندگی دے دے, تو یہ مردے کو زندہ کرنا یہ ہم نے آپ پہ کس کے بس کی بات ہے, ہم کسی کی خدا نہ خواستہ جان لے لیں یہ ہو سکتا ہے, لیکن کسی کو زندہ کرنے تو بچ چکا ہو یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے. تو جب اس آیت کو پڑھ کے ذہنوں میں الجھن ہوئی تو الجھن کو دور کرنے کے لیے در آل محمد پہ آئے پوچھنے والے چھٹے امام حضرت جعفر صادق علیہ السلام والسلام سے آپ نے سوال کیا, مولا یہ بات تو سمجھ میں آتی ہے جو قرآن میں اعلان اللہ کرنا کہ کوئی کسی کی جان لے لے تو ممکن ہے, روزانہ ایسے واقعات ہوا کرتے ہیں
कि कोई किसी की जान ले ले तो मुमकिन है, लेकिन कुरान कहता है मन अहयाहा, जो किसी इंसान को जिंदा कर दे। तो आखिर इस जिंदा करने का मकसद क्या है, कौन किसी को जिंदा कर सकता है? जो कुरान कह रहा कोई किसी को जिंदा कर दे तो उसने गोया सारे इंसानों को जिंदा किया। इमाम ने फरमाया कि इससे मुराद ये है कि कोई इंसान कोई ऐसा अमल करे जिससे किसी इंसान की जाती हुई जान बच जाए। उस वक्त के हालात के तहत इमाम ने मिसालें दी, मसलन कोई इंसान पानी में डूब रहा हो, उसको तैरना नहीं आता, दूसरे को तैरना आता, उसने छलांग लगाई और डूबते हुए को पानी से बचा लिया, कोई आग में जल रहा है उसमें आग से जलते हुए को निकाल लिया, कोई घर गिर गया है उसके मलबे से किसी की जान बचा ली। आज भी ऐसे हादसात होते हैं और ऐसी इंसानी खिदमत को अंजाम देते रहते हैं। या मिसाल के तौर पर आज की जिंदगी में अगर हम देखना चाहें तो किसी को खून की जरूरत है, ब्लड की जरूरत है और उसका जो ग्रुप है वो नहीं मिल रहा है, बड़ी मुश्किल से मिलता है और मेरे बदन में उसी ग्रुप का खून दौड़ रहा है, तो मैं गया मैंने खून दे के उसकी जिंदगी में एक यूनिट खून दे दिया, तो ये एक यूनिट खून देना इंसानी जिंदगी का बचाना बन जाएगा। खून ब्लड का डोनेट करना या दूसरे जिस्म की आजा, अल्लाह ने मुझे दो किडनी दी है, दो गुर्दे दी है, इंसानी जिंदगी जा रही है उसमें दोनों किडनी फेल हो चुकी है, अगर मैं एक दे देता हूं उसकी जान बच जाती। तो इमाम ने कहा किसी इंसानी जिंदगी को अपने किसी अमल से बचा लेना उसको जिंदा करना है, और जो किसी की जिंदगी को बचा ले उसने एक की जिंदगी नहीं बचाई बल्कि जितने इंसान इस जमीन पर अल्लाह ने पैदा किए हैं उन सबकी जिंदगी बचाई। ये इमाम ने फरमाया ये इसकी तावील है, इसके बातिनी माना है। उसके बाद इमाम ने सवाल करने वाले का जवाब तो मिल गया, जिसके लिए मैंने आयत सुनाई और जिसके लिए मैं ये रवायत तफसील से आपकी खिदमत पेश करना हूँ, जिस मौजू तक आपके ज़हनों को ले जाना और जो आज गुजारिशात करना हमारी जिंदगी का एक अहम तरीन मौजू है। इमाम ने उसके बाद सवाल कर हो गया, सवाल करने वाले का जहन भी मुतमईन हो गया, मगर इमाम ने फिर कुछ पहल करके और आगे बढ़ के उससे कहा कि और इस आयत के इससे भी ज्यादा गहराई में जाने के बाद और भी एक माना है, इसकी एक और तावील है। पहली मंजिल है किसी को मारना, किसी को जिंदगी देना, जिसकी बातिन में जाए तो मारना जान ले लेना है, जिंदगी देना यानी किसी की जान बचाना। उसके बाद इमाम ने फरमाया इसकी एक तीसरा मफहूम भी है, इससे ज्यादा गहराई है जिसमें, मैं उसी के लिए मैंने तवक्कुफ किया उसी हिस्से को इमाम के इरशाद और उसकी हिदायत को सुनाने के लिए। मगर उससे पहले मैं अपने तमाम भाइयों से और अपनी तमाम बहनों से जिनको अल्लाह ने नेमत के औलाद अता की है और जिनको आज तक नहीं मिली, अल्लाह उनको इस नेमत से नवाजे और हम में से किसी को महरूम न रखे और हमें तौफीक दे कि इस नेमत की हम कदर कर सके। और जैसे हमारे बुजुर्गों ने सख्तियों और दुश्वारियों के बदतरीन दौर गुजार के हम तक दीने मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम पहुंचाया है, उसी तरह से हम भी अगली नस्लों तक दीन के इस पैगाम को पहुंचा सके। अजीजान मोहतरम, अपने तमाम भाइयों से और तमाम बहनों से जिनकी गोद में जिनकी उंगली पकड़ के चलने वाले जिनके घर में किलकारियां भरने वाले बच्चे हैं या होंगे इंशाल्लाह, उनसे बिलखसूस और तमाम सहमान औलाद से भी लोगों और तमाम अपने सामने से भी अर्ज करना चाहता हूं मेरे अजीजों, मेरा छोटा सा सवाल है, जल्दी से सवाल भी दू जल्दी से जवाब भी ले लूंगा आपसे। ये बताइए कि कोई किसी को बेसबब आ डाले तो हमें उस कातिल से नफरत होती है कि नहीं? ये इंसानी फितरत है, कातिल से इंसान नफरत करता है, कोई किसी कातिल से मोहब्बत नहीं करता है। कोई किसी की बेसबब जान ले ले, जान लेना तो दूर, बेसबब कोई किसी को तमाचा भी मार दे तो आदमी उससे नफरत करेगा, जब दीवाना आदमी जानवर है बेसबब मार दे तो जान लेता है अगर कोई किसी की बेसबब तो आदमी को उस कातिल से नफरत होती है, मगर सारे कातिलों से बराबर कसम नफरत नहीं होती। अगर जान लेने वाला किसी मासूम बच्चे की जान ले, नफरत उससे भी होगी जो किसी बूढ़े को मार डाले, नफरत उससे भी होगी कि किसी जवान को मार डाले, लेकिन अगर किसी मासूम कमसिन बच्चे की कोई जान ले ले तो आदमी उससे ज्यादा नफरत होती। और अगर हमें पता चले कि माद अल्लाह खुदा ना खास्ता ये जान लेने वाला कोई और नहीं था जो बच्चे को मारा, तो खुद उस बच्चे का बाप था जो उस बच्चे की माँ थी, तो हमारी नफरत और बढ़ जाएगी कि नहीं बढ़ जाएगी?
हम कहेंगे कैसा बदनसीब है, कैसा मलून है, कैसा काबिल नफरत है, मार डाला, एक बाप को मार डाला, तुम्हें कम से बच्चे को मार डाला, और वो भी कोई और नहीं अपने गोद के वाले को मार डाला। तो कातिल से इंसान नफरत करता है, कातिल अगर खुद माँ बाप हो तो नफरत और बढ़ जाती है, वो भी कमसीन बच्चे के कातिल हो तो नफरत और बढ़ जाती है। मैंने छोटी सी बात आपके सामने इसलिए रखी है कि अपने ईमान के जिस इरशाद को आपके सामने रखना चाहता हूँ उसका पैगाम आपके जहनों तक पहुंचा सकूं। इमाम ने फरमाया कि अल्लाह जो ये कह रहा है कि जो किसी को कत्ल करे उसने सबको कत्ल कर डाला, और जो किसी की जान बचाए उसने सबकी जान बचा ली, इसका मतलब ये है, इसका मतलब एक को है जो इमाम ने बताया कि किसी की जान खतरे में पड़ी है, हाथ से निकाल लिया, पानी में डूबते हुए को बचा लिया, घर के अंदर जब जलजला आया था गिर गया था बिल्डिंग से बाहर पूरे मलबे से निकाल लिया, किसी को खून की जरूरत थी खून देकर उसकी जान बचा ली, किसी को कोई और जरूरत थी वो पूरी करके उसकी जान बचा ली। इमाम ने फरमाया लेकिन इस आयत की एक तावील और है। अब यहाँ पर बस इमाम के लफ्जों को मैं आपकी खिदमत में मुंतकिल कर रहा हूँ, खुद आप गौर फरमाइएगा। इमाम ने फरमाया जैसे किसी की जान लेना है और जैसे किसी की जान बचाना है उसी तरह से वो भी कातिल है और वो भी जान बचाने वाला है। कौन? इमाम ने फरमाया कि अगर खुदा ना खास्ता किसी के किसी अमल से, किसी के किसी तरीके हयात से, किसी की किसी आदत से, किसी के किसी लफ्ज से, किसी की किसी बात से, अगर किसी के किसी अमल से कोई सीधे रास्ते पर चलने वाला बहक जाए, मजलिस में आने वाला आ रहा, खुदा ना खास्ता उसने देखा फर्श अदा पे तो लोग लड़ रहे हैं, उसने कल से आना छोड़ दिया, ऐसे इमाम बारगाह में हम जाके क्या करें। मैं यहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरी दुनिया में सिर्फ हुसैन के तुफैल में जाने का मौका मिलता रहता है मेरे अजीज को। हमारी जवान नस्ल हमारे मराकिस से जिन वजहों से दूर हो रही है उनमें से एक बड़ी वजह हमारी वो रविश है, हमारी वो जिंदगी के हमारे तरीके हैं, हमारी वो छोटी छोटी बातें हैं जो कहती है अगर मजहब यही सिखा रहा है तो फिर यहाँ से खुदा हाफिज, और फिर खुदा हाफिज करके वो गुमराही की राह पे चले जाते हैं। या खुदा ना खास्ता हमारी कोई बात कोई जुमला किसी को राह हिदायत से हटा देता है, हमारी जज्बात भरी हुई कोई बात किसी को दीन से करीब आने से रोक देता है, तो इमाम कहते हैं अगर किसी के किसी अमल किसी तर्ज हयात या किसी कलमे से राह हिदायत पर आया हुआ कोई आदमी हट गया तो ये राह हिदायत से नहीं हटा है, इसने बोया इस इंसान की जान ले ली। और उसके बाद इमाम दूसरा जुमला कहते हैं इसी तरह से अगर कोई बहकता हुआ अगर कोई राह हिदायत से हटता हुआ अगर कोई सिरात मुस्तकीम से फिसलता और लग्ज़िश करता हुआ तुम्हारे किसी अमल से तुम्हारे किसी जुमले से तुम्हारी किसी कोशिश से राह हिदायत पे वापस आ जाए तो इस गुमराही से बचाने को सिर्फ ये न समझना कि तुमने गुमराही से बचाया है, ये तुमने एक जाती हुई जान को बचाया है, और एक जान के बचा लेने का जो सवाब इतना है जैसे पूरी इंसानियत की जान को खतरा पैदा हुआ और तुमने उसको बचा। मैं अपने भाइयों और अपनी बहनों से कहना ये चाहता हूं कि हमें पूरी जिंदगी में होशियार रहने की जरूरत है कि हमारा कोई तर्ज अमल हमारा कोई तरीक़ेकार हमारी कोई बात हमारा कोई तरीक़े अमल ऐसा ना हो जिससे खुदा ना खास्ता हमारे बच्चे राह हिदायत से हटने लगे और राह हिदायत को छोड़ के गुमराही की तरफ जाने लगे। ये जाहिरी तौर पर चाहे हमें बड़ा जुर्म न लगे मगर बयान कुरान इमाम की रोशनी में इसके जिम्मेदार हम होंगे। इसने इस बच्चे को अगर हमने राह हिदायत से हटाया है तो गुनहगार सिर्फ नहीं है एक कातिल नहीं है बल्कि पूरी इंसानियत के कातिल बन रहे हैं। अजीजो अभी आप तस्करा सुन रहे थे मजलिस से पहले और आपने सुना कि हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी यह है जहां हम आके आबाद हुए हैं वहां सबसे बड़ा खतरा किस चीज का है हमारी अगली नस्लों के लिए। आप मुतवज्जे हैं
लेकिन मासूमीन अलैहिस्सलाम के इरशादात की रोशनी से जो बात पहुंचाई जाती है वो रज्जुला व तमाम को मुनव्वर करती है। इसलिए मैं सहारों को लेने की कोशिश करना चाहता हूँ, मैं फिर उस खतरे की तरफ थोड़ा सा आपको तवज्जो करूँ और उस खतरे से बचने के लिए जो तदबीरें हैं इतना वक्त है मासूमीन के इरशादात की रोशनी में, उसके सिलसिले में दो एक बातें आपकी खिदमत में कहने की कोशिश करूँ। मेरे अजीजों, जिस खतरे से हम यहाँ और जमीन के हर खिते में लेकिन कुछ हिस्सों में ज्यादा खतरा है अमलियों के बारे में, और उन पर हमने अगर सच्ची से तकबीर नहीं की और पूरा वक्त इस मसले पर न दिया तो फिर घाटा उठाने के अलावा हमारे पास कुछ और नहीं बचने वाला है। मैं फिर सीरत के मासूम के सहारे से एक बात आपकी खिदमत पेश करूं कि इस खतरे से अगली नस्लें दो चार है। रवायात में बहुत से तस्करे हैं जिन्हें सिर्फ तस्करे एजाज के तौर पर जाना जाता है, मासूमीन के मोजज़े के तौर पर वो वाकया बयान होते हैं, लेकिन उसमें जिंदगी के जो दुरूस रुपए हैं उनकी तरफ कम तवज्जो दी जाती है। उन्हीं वाकयात में से वाकया यह है कि छठे इमाम हजरत जाफर सादिक अलैहिस्सलाम हज के लिए तशरीफ ले गए। चलिए बिस्मिल्लाह कीजिए, जब बिस्मिल्लाह हो गई है तो इस सिलसिले का आगाज कीजिए। आज को ऐलान ये भी हो गया है हाँ वही है मसला। अब आपको तय करना है कि हमें जिंदगी देना है, और जिंदगी भी एक को अगर हमने दे दी हमारे इस तआवुन से हमारे इस इकदाम से, अगर ये मजहबी जिम्मत अंजाम पाते रहे और उसके नतीजे में किसी एक को कोई एक अच्छी बात सीखने को मिल गई तो कहानमा अहियन्ना सजगिया। और अब आपको एक चैलेंज भी हो गया, चैलेंज भी आपके सामने है। कुरान मजीद मुकाबले बाजी पे पाबंदी लगाता है, जितने मुकाबले हैं उन सब पे पाबंदी लगाता है, दौड़ और इस जैसी चीजें जो रेस और सब होती है। लेकिन कुरान मजीद एक जगह आपसे रेस करने की जरूरत करता है, वो कौन सी रेस है? फस्तबिकुल खैरात, नेकी में आगे बढ़ो, दूसरे को पीछे करो नहीं कहता कुरान। कुरान ये नहीं कहता पछाड़ो, कुरान कहता है तुम आगे बढ़ो। बहनों ने आपसे कहला दिया है कि जितना आगा है खुदा में देंगे उससे कम वो नहीं देंगे, उससे ज्यादा देने की कोशिश करेंगे। कुरान मजीद की आयत साफ आपसे कह रही है मुस्तबिकुल खैरात, नेकी में आगे बढ़ो, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो। सलावत भेजते रहिए, नेकी में आगे बढ़ने की कोशिश करते रहिए।